सो हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग वीडियो बनाने लगे हैं, वो भी क्ले वाली। तो मैंने सब कुछ सेटअप वगैरह कर दिया, तो मैंने आपको दिखा दी थी। अब हम लोग बनाते हैं, ठीक है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो फर्स्ट हम लोग इसमें क्ले डालेंगे। तो ये दो हमारे पास क्ले हैं, तो पहले हम ये डाल लेते हैं। तो ये मैंने क्ले ले ली है। तो ये मैंने इसके अंदर डाल दी। तो ये हमने डाल दिया है। अब इसको मैं सेट कर देती हूँ। अब से हमारी दो क्ले हैं, तो मैं सेट करके आपको दिखाती हूँ। सेट हो चुकी है। अब हम लोग ये वाली डालेंगे। ये कुछ ज़्यादा सॉफ्ट है, रेड कलर से इसका पहले सर्कल कर देते हैं। और ये सर्कल बन गया। ये से मैं इसको भी प्रेस करने के बाद दिखाती हूँ। देख सकते हैं कलर कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है इनका। तो हम लोग पहले जो है ये मार्कर्स ले लेते हैं। सो ये देखें मार्कर्स। अब हम इनकी टिप्स लगाने के बाद आपको दिखाते हैं, ठीक है। रेड हमने कर लिया। हम करेंगे ग्रीन, येलो करेंगे, ब्लैक, पर्पल, रेड, ब्राउन, ऑरेंज, पिंक, ब्लू एंड पैरेट। भी टोटल सारे मार्कर्स की टिप्स लग गई हैं। अब हम लोग जो है ये ले लेते हैं। सो व्हाट इज दिस? इट इज़ ब्लश ऑन यूजफुल लैब। तो मैं सोचा अब इसको हम लोग यूज़ ही कर लेते हैं। तो इसके हम लोग नीड यूज़ कर लेते हैं। पाउडर। एंड नेक्स्ट हम लोग ले लेते हैं ये वाला पाउडर, पैनकेक। ओपन। इस जितना भी सामान है ना यूज़फुल है। मार्कर्स भी यूज़फुल थे। देख रहे मैंने गिरा दिया है। ये है बेस है, इसके अंदर सब लोग ये ले लेते हैं। सबने कर दिया है, इसको बंद कर देते हैं। सो ये हो गई। और अब हम ये भी यूज़फुल था तो मैंने इसको तोड़ दिया। शिट। तो अब इसमें से हम लोग कर लेते हैं। तो मैंने ले लिया है इसके लिए नाइफ। सो ये हो गया। ये तो बहुत अच्छे से हो रहा था। सो ये देख रहे हो गया। सो अब हम ये नेक्स्ट टिप ले लेंगे, गैलेक्सी कलर्स, ब्यूटीफुल। सो हम लोग ये वाला स्पून ले लेते हैं। ज़्यादा नहीं हम लोग यूज़ करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा डार्क हो जाता है। क्योंकि कल वाली वीडियो में भी बहुत ज़्यादा हो गया था। डन। सो अब हम ये ले लेते हैं। ये क्या है? सो मैंने इसको जब ओपन किया तो इसमें से चावल निकले। मैंने थोड़े से डाले, मैंने इतने ज़्यादा नहीं डाले। इसको बंद कर दिया। अभी हमारे पास दो बेस हैं। एक बेस पहले ले लेते हैं। ये वाली मैं ले लिया नाइफ एंड स्क्रैच। जितनी निकली मैंने निकाल दी। तो ये निकल आई है, ये देखे। एंड अब दूसरी बेस हम लोग ले लेते हैं, ये वाली ब्राउन। चलो वो ज़्यादा ही कूल लग रहा था तो पहले इसको अंदर डाल दिया। गाइस बहुत अजीब सा हो गया, मतलब चिपचिपा सा हो रहा था।
एंड नेक्स्ट हम लोग ले लेते हैं ये, नहीं सबसे पहले हम लोग ये लिपस्टिक्स ले लेते हैं। इसके अंदर देखें इतनी सारी लिपस्टिक्स हैं, तो हम लोग इनको ले लेते हैं। ये मैंने ली है, इसके ऊपर भी लिपस्टिक है, बट ये देखें, ये ऊपर रियल नहीं है, ये देखें नहीं बिल्कुल भी नहीं रियल, तो समझना भी मत। सो अब हम ये ले लेते हैं डर्माकोल की लिपस्टिक। लाइक क्ले स्लाइम, जो कुछ भी हो, बट अच्छा लगता है थोड़ा सा। वाह, इसकी तो कैप पे ग्लिटर्स है। ये ना अंदर आ रही थी तो मैंने इसको हटा दिया। रेड कलर, छोटू लिप ग्लॉस, वो भी रेड कलर का। ये बहुत मुश्किलों से खुल रहे थे, तो ये अच्छे से इसकी टिप्स लगाई एंड फिर इसको अंदर डाल दिया। फिर बत्ते मेरी लाइट कर रही है। लिप ग्लॉस, सो ये देखिए, ये मुझे ज़्यादा कूल लगा, सो इसको मैंने रख दिया। फिर आई एक डर्माकोल की, चलो आई लाइक दैट। डर्माकोल की जो होती है ना, कभी ख़राब नहीं होती, तो फिर जब हो जाती है लिक्विड सी आ जाती है, तो वो ज़्यादा प्यारी लगती है। तो ये देखो, इसको खोल रही गाइस, इसका कैप खुल गया, तो मैंने इसको साइड पे पकड़ लिया, इसको यहाँ से खोला लाइक दिस। बहुत प्यारा लग रहा था ये, तो फिर मैंने इसको बंद किया। कैप नहीं चिक रही, मैंने उठाया नहीं। फिर ये लास्ट लिपस्टिक थी हमारी, बहुत प्यारी सी लग रही थी, फिर इसको खोला, मैंने नाइफ ली, मैंने उसको कम खोला, फिर वो होती नहीं है, कम किया, कट किया, रख दिया, ठीक है। फिर मैंने इसको बंद कर दिया। अब हमारे वो लास्ट चीज़ रह गई है, जो अभी मैं खोलूँगी। मैंने सारा सामान हटा के फिर बताती हूँ गाइस। हमारे इसमें जो है ना शेड रह गया है, तो मैंने सोचा कर लेते हैं, तो मैं अपलोड करूँगी। तो ये मैंने किया, बहुत स्वीट लग रहा था। अब हमारी लास्ट की रह गई बारी। सो ये है वो, इसको खोलो, फ्लावर्स आ जाते हैं। अब फ्लावर्स को तो हम बीच में डाल नहीं सकते, मैंने इसको साइड पे रख दिया। सो इसमें भी मुझे प्राइस दिख रहे थे, बट इसमें एक स्वीट सा गिरा गाइस, डॉल्फिन से, तो मैंने इसको यहाँ पे लगा दिया। फिश, तो मुझे इसमें पहले लिपस्टिक दिखी, मैंने लिपस्टिक पकड़ ली, इसको मैंने साइड पे रख दिया। लिपस्टिक, सो मैंने इसको काट दिया, शीट फेंका, दोनों सेम ही थे कलर। फिर ये मुझे दिखी, मैंने इसको निकाला, ये कुछ प्यारा सा लग रहा था, तो मैंने डाला सारे जगह पे, बहुत प्यारा लग रहा था गाइस, मैंने डालते डाल दिया। फिर हम मुझे ये दिखी लेंसेज की डिब्बी, मैंने इसको खोला, तो ज़्यादा लोग लगता है, ये तो खाली है। चलो हम दूसरी खोलते हैं। इसमें थी वैसलीन, आइडिया लगाया, वैसलीन ही थी। तो ये सारे चावल आए हुए हैं, ये चावल मैंने सारा अंदर डाल दिया। गाइस समझ नहीं आई, मैंने अंदर डाल दिया, मैंने इसको वापस डाला,
क्योंकि इतने ज़्यादा चावल जो है नहीं हो जाते, तो फिर मैंने निकाला। ये डिब्बी बहुत कूल थी मेकअप की, तो मैं इसको स्क्रैच करेंगे अब हम। लाइट पर्पल ही हो रहा था, देखिए ज़्यादा नहीं मैं कर रही। ये हमारा हो गया रेडी। हमने सारा सामान डाल के फिर करते हैं हम मिक्स। तो सारा सामान रेडी करेंगे, तो मैंने इस क्यूटी को निकाल दिया क्योंकि इसको क्यों ख़राब करना है हमने, तो मैंने इसको साइड कर दिया। तो अब हम करेंगे इसको मिक्स। हाय अरे ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट थी गाइस यहाँ से, और मुझे मिक्स करते हुए बड़ा अच्छा लग रहा था। ये सॉफ्ट थी और ये हार्ड थी, मुझे अच्छा नहीं लगा। तो मैंने पापा को कहा पापा मुझे पानी दे दो, तो मम्मा कही थी ला, तो मैं कह रही तो मम्मा ने पानी ला करती है। देखो वो साइड पर रख दिया। अभी मैंने सोचा बाद में करूँगी, तो मैं इसको मिक्स करना शुरू हो गई। तो ये मैं इसको करी मिक्स, मुझे अच्छा नहीं लगा, मैंने पानी डाल दिया। फिश अब थोड़ा अच्छा फील होता है। ये वाली बहुत ज़्यादा सॉफ्ट थी गाइस, और सॉफ्ट नहीं करना चाहती। बहुत ज़्यादा अच्छी फीलिंग आ रही थी। अच्छी फीलिंग आ रही थी। बहुत मज़ा आ रहा है मेरा। ये तो फिर सारा चिपकने का गीला भी। इसका करी तो डाला, करती स्मैच। सो मैंने देखा इसका कलर गाइस देख सकते हैं गैलेक्सी जैसा आ गया है। मैंने अपनी डिब्बा पकड़ा, इसको खोला, हटाया, रखा, अंदर पटक दे मारा। सो मैंने इसको फिर कर दिया बंद, क्योंकि कुछ ज़्यादा ही चिपचिपी सी हो गई थी। और मेरे हाथ देखें आप लोग कितने ज़्यादा करते हो गए। तो मैं अपने हैंड वॉश करके आती हूँ। सो गाइस, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बता देना, और इस वीडियो पे कम से कम 1 लाख लाइक आ जाना चाहिए प्लीज़। रिक्वेस्ट 1 की है मैंने, कोई 50 नहीं की। सो प्लीज़ कर देना, एंड चैनल पे न्यू हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।